ना डॉक्टर और तो लेडी जान आवाज ही नहीं ठीक है बच्चे तो बच जाएगा अच्छे बार रह आगे जाओ ना कान में देखो जो मैं इधर फोकस करिए नहीं जब फोकस जब टॉर्च ले पूरा मंजू ओए तो फोन टॉर्च नहीं पर कब जाता है लगे अरे यार लेडी है बहुत अंदर तक है नॉन में पानी में सब खा लगा बहुत अंदर तक खून है पी लगा बिल्कुल जाना दे बताओ बहुत अंदर तक जी है पानी के निकालते पानी में पानी में कहाँ लगे तो बीच में लगे तो जी देखो पकड़ बहन कितने कुछ नहीं बीच में लग रहा है अरे घिन लगे बस यान मर जाएंगे ये फेंकेंगे कब ये गाड़ देंगे ना ये गाड़ दी मट्टी को वरना फिर से मट्टी पता पड़ गई दीदी वो पानी मत जाए वाला पानी डाल दे गांव में कैसे गिर रहा जाएगा ये सवन में खुली तो सब में होंगे सब में पैरन में जिन में सवन में होंगे ऐसे उड़ना सऊदी गुन में हमने बंद बहुत दवाई डाल दी बात जी देखो बाय में कितनी धरी जाएंगे आगे पन जाएंगे बाय में हाथ में सब लेडी बहुत निकाली थी फिर हो जाएंगे तो उसके लिए निकालना पड़ेगा खून कैसे हो रहा यार होगा हो तैसा खा डाला है उसने पूरा तो तुम्हें बार बार ही दिख रहा है जितने अंदर तक बैठ रहोगे जितने निकल सके उतने निकाल लेते हैं और क्या करें है ना खाने में बहुत निकाल लेते मरा जा रहा है दर्द तो होता ही है फिर मम्मी जाओ तुम पराठे करो भूख लग रही है सब्जी कर रहा है लेडी जितनी जा खाओ पता तो कितनी दिस रह जाला कभी पराठे घर हो जाएगी यार सब्जी बनाया लला सुबह आ जाए तुम सीखो तो सीख दो मैं चलो भूख लग रही है बना दो ये देखो मैंने सब्जी में कम कर जाए तो देख लीजिए पता नहीं दाल ले दाल जो क्या देख रही मम्मी एकदम पीछे देखो सुन रही खाना ठीक हो जाए भेज दो जिन्हें कौन का है और ऐसा तो जी मच जाएंगे ठीक है ना वो पा रहा है बगे ना बगे की जगह देख के आठ लगे गजनी के अंदर तक भरे हैं कान के जो पर्दा बड़े हुए बूढ़ा हैं। देखो ये बड़े बूढ़ा बंद है ये दे अपन गला मंडी डर नहीं मेला ग्राम नहीं है वहाँ एक डॉक्टर बैठता है जो कह रहा एक पिल्ला के हमारे सामने जो सब छोटा पिल्ला तो बाकी स्प्रे डाला था हमने सारे कीड़े मर गए बाकी डर हाली साल हम कौन सा स्प्रे डाले वाले दवाई करता है वो मुझे कि स्प्रे अपने डुगू के हो जाते ना तो डुगू के लगा दे जो थोड़ा इन्हें माँ छोड़ दे मुझे ऐसे ही यही कान में तू जो कान में बाकान में नहीं तू अजीरा छोड़ दे अजीरा बहुत खाने को मिल रहा है उन्हें सब्जी साग बहुत ठीक पता है एक हमने देखी हम फेसबुक पे एक लड़की एनजीओ चलाती है इनके कुत्तन को जो ऐसे होते ना हमारा ये ऐसे पता इधर का एक कुत्ता मत कुत्ता वाने बचाओ और इतना स्वस्थ पूनम इतना पले तो जैसे कुत्ता होगा वो बिल्कुल ऐसे ही लेगा बाकी हड्डी हड्डी दिख रही टिकटॉक पर डाला वीडियो हम जानते वाला लड़की छोटी के बहुत हम जैसी हुई कम ये नहीं अपनी पैर में बहुत दरिया तभी तो फेमस हो गई वो नाम अवार्ड मिलेगा अरे फेमस ना हो करती हूँ आगे बहन जो कौन सा 75,000 तो कीड़ा पड़ेगा मर गए तभी बेचारा अरे मम्मी ने क्या ढूंढ रही थी और देखो और होंगे पंजे में भैया चिमटी नहीं है जी हमने खुद ही जिनको पता नहीं है वो चिमटी क्यों यूज कर रहे हैं देते नहीं तो है जी हमने बाहर पहले यूज कर ली है तो वो सब बच्चे कहते हैं जे बजाय खेलते घूमते फिरते रहे इधर कौन अंदर अंदर पापा शाम को चलिए मुझे बाहर से जो पकड़ लेंगे कितनी कपड़ा दिस रहे चलिए कहाँ है जी कार गंदी डर ले ले जब हमने चप्पल धर के तब जाए निकाली वाला हमें बहुत रात हो 11 बजे देखे तो जैसे बनी एनजीओ का कपड़ा कुछ रूम हो तो तब इनकी खाती है कान में दर्द हो रहा ये दुख तो खून निकल रहा है स्प्रे ला दे स्प्रे तो घाव बच जाओ रावली स्प्रे कर दे ये डॉक्टर ने ना पन्ना स्प्रे स्प्रे इधर दिखाओ डॉक्टर का अलग से आते हैं जी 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 रमजान ट्रीटमेंट जी जी बगल जी डेढ़ कान दिखाओ नहीं देखिए
मेरे खा रेडी? रहा ना तो मैं दर्द हो रहा है। जो ऊपर ही तो रखा है ये रहा ऊपर। पैर तो सही ना हो बाने बचाए तो कौन की चलो इतना नहीं करेगा बहुत है। जिन पानी के दिन में देखो पंजन में बहुत होंगे ना उनके ये सुन लगे वो की होगा पंजन में लेट होंगे जरूर पंजन में। नहीं करेगा चलो। तो बहुत है। इतने से मैंने कान में और ये जो स्प्रे जो नहीं ज्यादा स्प्रे का दे स्प्रे थे जी स्प्रे बहुत बढ़ गया है घावा बचते जी अब जी कान में रख दे स्प्रे जो कान जाओ कान आँख सही ना नहीं चले आँख बेकार होते हैं बस ऊपर खून नहीं कर रहा ये जम कीड़ा तो नहीं अरे जो हुआ तो खत्म हो जाएगा। इधर दिखाओ बाहर। जे जे पाँव पे घाव है घाव नीचे ताव में लगा दी खून नहीं कर रहा है घाव जहाँ जहाँ पे नहीं मैं आँख में डाल दी बेकार स्प्रे चलो के नीचे मंकी नहीं लगेंगे जब मंकी लगा दे घाव में पत्ती के नीचे आटने लगा बेकार है जहर होती चलो अब जा नवा दिए थोड़ी देर जब ले ले अबे नहा दे अगर